الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وآله الأطيبين الأطهرين سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا العالمين لتراب مقدمه الفداء اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا وهب لنا رحمته ورحمته ودعاءه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم درود بھیجے محمد و آل محمد کی ذوات اقدسہ پر خدا تبارک و تعالی ہم سب کا اس مقدس مکان میں بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرمائے اور خدا تبارک و تعالی آج کی رات کے صدقے میں ہم سب کو شب قدر کو درک کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور خدا تبارک و تعالی اپنے پیاروں کی خوشی میں خوشی اور ان کے پیاروں کے غم میں غم منانے کی توفیق عطا فرمائے ایک دفعہ پھر درود بھیجئے گا محمد و آل محمد کی ذات اقدسہ پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم بہت بڑی رات ہے شب قدر اور جیسے عرض کیا تھا کہ 19 کی رات جو بھی ہمارا مقدر اور تقدیر ہوتی ہے وہ تعین ہوتی ہے اور آج کی رات اس کی تائید ہو جاتی ہے اور 23 کو اس پر سائن ہو جاتے ہیں گویا کہ پورا ایک سال جو بھی ہمارا رزق ہوگا جو بھی دنیا اور آخرت میں مسائل ہوں گے سالانہ وہ اس رات میں تعین ہوتے ہیں بقول آیت اللہ مددی کے وہ فرما رہے تھے کہ یہ دعا شاید ساری دعاؤں کا خلاصہ یہ دعا ہے کہ آج کی رات ہم لوگ یہ مانگتے ہیں کہ پروردگار اپنے پیاروں کا واسطہ تو نے جو بھی خیر دنیا اور آخرت ان کے لیے رکھی ہے ہمارے لیے بھی وہی قرار دے اور جس شر دنیا اور آخرت سے ان کو بچایا ہے ہم سب کو بھی اس سے بچا لے ایک دفعہ پھر درود پڑھیے گا محمد و آل محمد کی ذات اقدسہ پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد باجل فر معلوم نہیں کہ آپ لوگوں نے اس جملے کی طرف توجہ کی ہے یا نہیں کی کہ خیر دنیا اور آخرت ساری دعائیں بیچ میں آ جاتی ہیں کہ جو بھی اپنے پیاروں کے لیے اچھا سوچا ہے تو انہیں اچھا مقدر کیا اچھا لکھا ہے اچھا ان کے لیے قرار دیا ہے ہمارے لیے بھی وہی قرار دے دے ہماری سرنوشت ہماری تقدیر میں بھی وہی لکھ دے جس سے ان کو بچایا ہے ہمیں بھی اس سے بچا لے ساری چیزیں آ جاتی ہیں اس میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں اور میرے خیال میں یقیناً یہ خیر ہی ہے کہ ہم لوگ آج تشریف فرما ہیں یا آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آئے ہیں موعظہ اور نصیحت کو سننے اور سارے اپنے گناہوں کو بخشوانے آئے ہیں اور زیارت امین اللہ کی جو شرح ہو رہی ہے اس پر توجہ کر کے اپنے امام کا اور اپنے اللہ کا قرب حاصل کرنے آئے ہیں یقیناً اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے زیارت امین اللہ میں آپ کو معلوم ہے کہ یہ عرض ہو رہا تھا کہ پہلے اس کی حمد و ثنا سے جو چیز شروع ہوئی تھی بلکہ حمد و ثنا سے بھی یہ چیز شاید زیارت امین اللہ میں یہ نقطہ جو بتانے کا وہ کہ السلام علیک یا امین اللہ فی ارضہ جو بھی امیر المومنین کی خصوصیات تھیں اس کو امام سجاد علیہ السلام نے بتایا تھا اور وہ آپ کی خدمت میں عرض ہوئیں آج سے جو امام سجاد علیہ السلام مولا علی کے روزے پر جو زیارت یہ کر رہے ہیں یا دور سے جو بھی ہم لوگ بھی جو زیارت پڑھیں گے تو اس میں یہ بات بتائی جائے گی کہ 13 حاجتیں ہیں
जो इमाम ने हमें सिखाई हैं कि ये मांगो। अब आप और मैं सोचिए, सोचें कि आया हम लोग ये मांगते हैं अल्लाह से या नहीं मांगते। शायद बहुत कम इसकी तरफ तवज्जो होती है। जो हमें चौथे इमाम ने सिखाया है, ये वाली हाजत मांगो उनकी बारगाह में अगर तुम गए हो या यहाँ पर ही हो और तवज्जो तुम्हारी उनकी बारगाह में है, तो ये वाली हाजत मांगो। पहली हाजत कौन सी है कि अल्लाहुम्मा फजअल नफ्सी मुतमइन्नतन बिकदरिका राज़ियतन बिकदाइक। ये पहली हाजत है, पहली दरख्वास्त है जो हमें मांगनी है। आज की रात ज़्यादा मांगनी है। अगर आप लोगों ने तवज्जो फरमाई हो कि ये बहुत बड़ा नुक्ता है, अगर ये वाला मसला हल हो जाए। पहले तर्जमा मुलाहिज़ा फरमाइए कि अल्लाहुम्मा फजअल नफ्सी मुतमइन्नतन बिकदरिक राज़ियतन बिकदाइक। या अल्लाह, खुदाया क्या मांग रहे हैं कि मुझे तौफीक दे। किस चीज़ की तौफीक? कि मेरा नफ्स मुतमइन हो जाए। किस बात पर मुतमइन हो जाए, इत्मीनान आ जाए, सकून आ जाए मेरे नफ्स को? किस बात पर? इस बात पर कि जो तूने मेरे लिए मेरी तकदीर में लिखा है उस पर मैं राज़ी हो जाऊं। बहुत बड़ी चीज़ है। फिर मुलाहिज़ा फरमाई कि या अल्लाह मैं क्या दुआ मांग रहा हूँ? मेरे नफ्स को इत्मीनान दे दे। किस चीज़ पर? उस चीज़ पर कि जो तूने मेरे लिए लिखा है मेरी तकदीर में, मेरी किस्मत जिसे आप कहते हैं, मेरी किस्मत में, मेरे मुकद्दर में, उस पर मैं राज़ी हो जाऊँ। क्योंकि राज़ी नहीं होता इंसान, राज़ी नहीं है। इसीलिए सबसे पहली हाजत इमाम सज्जाद ये सिखा रहे हैं। एक अगर ये अकीदा आज की रात हम लोग को अपने जहन में बिठा लें, मेरे ख्याल में मसला ही हल है। सकून कोई भी चाहता है अपनी ज़िंदगी में, सारी मुश्किलों के बावजूद ये चीज़ अगर आ जाए ज़िंदगी में और आप इसको कंट्रोल एस कर लें यहाँ, और इसको अपने बदन पर भी अपनी रूह पर भी अप्लाई कर लें, सकून आएगा। मुश्किल बड़ी से बड़ी होगी तब भी सकून रहेगा। बात है क्या? बात यह है कि एक नुक्ता, जो एक अकीदा अपने आप को हम लोगों ने कोशिश करनी कि इस अकीदे को अपने जहन में, जिसे आप मगज कहते हैं, मगज में बिठाना है और आहिस्ता आहिस्ता अमल में लाना है। वो क्या चीज़ है? वो ये चीज़ है कि ये अकीदा, क्या अकीदा? कि अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात हकीम है, हर उसका काम हिकमत वाला है, हिकमत से खाली नहीं है, और उसका हर काम हिसाब व किताब वाला है। अल्लाह का, अल्लाह हकीम है, उसका हर काम हिसाब किताब वाला है। अगर किसी को पैसे देता है अल्लाह, अमीर बनाया है, उसका हिसाब किताब है। किसी को अगर गरीब बनाया है, उसका हिसाब किताब है, सही। किसी को बीमारी दी है, अल्लाह की हिकमत है। किसी को इज्जत और आबरू दी है, अल्लाह की हिकमत है। किसी को सैयद बनाया है, अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत है। किसी को खोजा बनाया है, उसकी हिकमत है। हाफ कास्ट बनाया है, उसकी हिकमत है। पाकिस्तानी बनाया है, इंडियन बनाया है, यूरोपियन बनाया है, अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत है। है ऐसा या नहीं? अगर ये नुक्ता समझ में आ जाए, फिर इंसान नहीं लालच करता, हसद करता कि फलां के पास पैसा है, मेरे पास क्यों नहीं है। फिर ये नहीं जहन में चीज़ जाती, सही। फिर बीमारी भी अगर आएगी, अगर इंसान की अपनी गलती से ना आई हो, अगर इम्तिहान हो, क्योंकि बाज़ औक़ात बीमारी जिस्म को लगती है अपनी गलती की वजह से। मास्क नहीं पहना, कोरोना पेशेंट के पास गए, लग गया, ये हम अपनी गलती है। अल्लाह ने नहीं चाहा था कि ऐसा हो जाए, सही, अपनी गलती है। कुछ ऐसा, कोई ऐसी चीज़ खा ली जो नहीं खानी थी, गला ख़राब हो गया, अपनी गलती की वजह से बीमारी लगी। लेकिन बाज़ औक़ात अपनी गलती नहीं होती, सारी एहतियात की तब भी लग गई। ये अल्लाह का हुक्म था, उसका आमर था, उसकी हिकमत थी। तवज्जो फरमाई, अगर ये चीज़ समझ में आ जाए, फिर शिकवा ही ख़त्म हो जाता है, सारी चीज़ों का शिकवा ख़त्म हो जाता है। या अल्लाह मैंने कोशिश की, नतीजा तेरे पर है, मेरे पर कोशिश है। कज़ा व कदर का ये मतलब है कि मेरे ज़िम्मे कोशिश है, मैं हिम्मत करूं। ऐसा नहीं है कि अब मैं कहूं कि अल्लाह ने मेरे लिए लिख दिया है और मैं अब घर बैठ जाऊं। नहीं, मुझे काम करना पड़ेगा, मुझे कोशिश करनी पड़ेगी, कंटेनर उतरवाने पड़ेंगे, कस्टम वालों से मगजमारी करनी पड़ेगी, रिस्क के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। ये सारे काम करने हैं, लेकिन उसके बाद नतीजा अल्लाह पर छोड़ देना है। नहीं देखना कि फलाने को क्या दिया। हो सकता है फलाने को पैसा दिया हो और ये इस पैसे के जरिए से उसका इम्तिहान लिया हो। मेरे पास अगर पैसा नहीं है तो मेरे पास ये इम्तिहान मेरे से पैसे का नहीं लिया। नबियों में भी फ़र्क है।
सुलेमान को पैसा दिया, हुकूमत दी, सुलेमान का इम्तिहान भी उसी जरिए से है। अय्यूब को बीमारी देकर अय्यूब का इम्तिहान लिया है। फ़र्क है, नबियों में भी फ़र्क है। तिलकर रसुल फ़द्दलना बादहुम अला बाद, जब उनमें फ़र्क है, वो अल्लाह की रज़ा पर राज़ी हैं, तो मुझे और आपको भी अल्लाह की रज़ा और जो हमारे लिए, जो हमारी किस्मत में, जो हमारे मुकद्दर में लिखा है, हम अपने आप को समझाएं कि उस पर राज़ी रहें। जब राज़ी हो जाएंगे, बीमारी आएगी, तब भी कहेंगे कोई बात नहीं, हमारा कसूर नहीं था, हमने पूरी एहतियात की, अल्लाह की मर्ज़ी। उस बीमारी को भी बोझ नहीं समझेंगे। फिर बीमारी भी ये होगा जो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि या अल्लाह तेरा बीमारी में ज़्यादा शुक्र अदा करूँ या तेरा उस वक्त शुक्र अदा करूँ जब बीमारी नहीं है, जब आफियत है, सलामती है, तब ये वियन हो जाएगा। जब ये वियन हो जाएगा, फिर दूसरों की टांगें नहीं इंसान खींचेगा। शबे कादर में ये पहली दुआ हमें मांगनी है कि अल्लाहुम्मा फजअल नफ्सी मुतमइन्नतन बेकदर का रादियतन बेकदाय, कि या अल्लाह तेरी इस कजा व कदर पर मैं मुतमइन हो जाऊँ, मेरा नफ्स मुतमइन हो जाए, फिर मैं दूसरे की तरफ नहीं देखूँगा। ये सबसे बड़ी दुआ है। और आज की रात भी हम लोगों ने सबसे पहले अपने नफ्स के बारे में ये दुआ करनी है। जब कर ली, सुकून ही सुकून है ज़िंदगी में। अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इतने सब मुश्किलात के बावजूद क्या जुमला आखिर में फरमा रहे हैं, बोलिए, रिज़न बेकज़ाएका व तस्लीमन ले अमरिक, यानी राज़ी हूँ अल्लाह तेरी हर जो भी चीज़ है उससे राज़ी हूँ, इतनी मुश्किल के बावजूद। सुकून है या नहीं? यानी जिस्म तीरों से, तलवारों से, जख्मों से भरा पड़ा है, उसके बावजूद भी क्या कह रहे हैं? क्यों? पता है अल्लाह हकीम है, पता है अल्लाह आदिल है, पता है अल्लाह जालिम नहीं है, जुल्म नहीं करता। फिर इसलिए शिकवा ख़त्म हो जाता है। जब शिकवा ख़त्म हो, फिर बंदों से भी शिकवा ख़त्म हो जाता है। जब बंदों से शिकवा शिकायत ख़त्म हो जाए, इंसान सुकून में आ जाता है। सारी इबादतों का मज़ा ही तब शुरू होता है, तब शबे कदर में इंसान आ सकता है, दर्क कर सकता है इस शबे कदर को, और ये सबसे बड़ा मर्तबा है। तब रज़ा और शुक्र का मरला शाकिरीन में से हो जाएंगे, साबिरीन में से हो जाएंगे, कानतीन में से हो जाएंगे। आहिस्ता आहिस्ता ये मराहिल तय करेंगे। दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात इक़दसा पर। दूसरी हाजत जो इमाम सज्जाद सिखा रहे हम लोगों को कि ज़ियारत अमीनुल्लाह में कि मूलातन बेज़िक्रे का व दुआए, कि या अल्लाह अपनी याद और अपनी दुआ में हमें इसका हमें शौक़ हो। मूला वैसे वला से है, वला होता लालच। देखिए पैसे की कितनी लालच होती है, भागता है बंदा लेने के लिए, है ना ऐसा, कि कोई भी मौका जाने नहीं देता। जहाँ पैसा हो, जहाँ दौलत हो, इंसान भागता है, डील करता है, कुछ करता है, सुबह से शाम तक जहमत करता है, इसको कहते हैं वला, ठीक। लेकिन अब जब यहाँ वला इस्तेमाल हुआ, मूलातन बेज़िक्रे का दुआ, कि या अल्लाह जब तेरा जिक्र करूं तब भी इसी लालच से करूं, इसी इश्तियाक और शौक के साथ करूं, जब दुआ करूं तब भी तेरा शौक और इश्तियाक इतना ज्यादा हो। वो ये शौक और इश्तियाक और ये मजा नहीं हर एक को नसीब नहीं होता, इसीलिए दुआ करते इलाही अज़िकनी हलावत अल इबादा, कि या अल्लाह इबादत की जो शीरीनी है, जो मज़ा है, वो चखा दे हमें। जिसको ये लग जाएगा फिर वो हो जाएगा मूलातन बेज़िक्रे का व दुआए। एक चीज़ याद रखे जो मौला ने भी फरमाई है, तवज्जो रखिएगा, मौला मीर ने फरमाया है कि ला कुर्बत बिन नवाफिल इदा अदर्रत बिल फराइज, कि वो मुस्तहबात, वो दुआएं, वो मनाजात, वो हाजतें जो फराइज को नुकसान पहुँचाएँ, उससे अल्लाह का कुर्ब हासिल नहीं होता। कैसे? सारी रात अमाल किए, सुबह की नमाज छूट गई, सोए रहे, कोई फ़ायदा नहीं है। वो कह रहे नुकसान है इन नवाफिल का, इन इबादत का नुकसान है कि सारी रात अमाल करें, फजर की नमाज सोए रहे, नहीं पढ़ी, या वाजिब नमाजों में इतना दिल नहीं लगा, दिलचस्पी नहीं हुई। क्यों? क्योंकि मुस्तहबात की तरफ पूरी तवज्जो है, दुआओं की तरफ तवज्जो है। जब नमाज वाजिब पढ़ने लगे तो फिर उस टाइम बोझ महसूस होने लग जाए। ऐसे भी नवाफिल का कोई फ़ायदा नहीं, उन नवाफिल और मुस्तहबात का फ़ायदा है जो वाजिब को सपोर्ट करें, जिससे वाजिब अदा करते हुए भी मज़ा आए। ये चीज़ हमें बताई गई है मूलातन बेज़िक्रे का व दुआएक। और तीसरी और आखिरी हाजत जो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम, वैसे 13 हाजतें हैं लेकिन आज की रात इतना ही काफ़ी होगा। तीसरी हाजत जो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि मांगो अल्लाह से, वो क्या है? मोहब्बतन ले सफवत औलियाए, कि या अल्लाह
अपने बरगुजीदा और अपने सेलेक्टेड जो औलिया हैं, वली हैं, उनकी मोहब्बत हमारे दिल में डाल दे, उनकी मोहब्बत हमारे दिल में डाल दे। बस अच्छों की मोहब्बत, वलियों की मोहब्बत, औलिया की मोहब्बत की भी हाजत कभी मांगी है हमने? नहीं मांगी। वहां जब भी जाते हैं रोजे पर, कारोबार, बिजनेस, बच्चे, औलाद, मरीजी, यही सारी चीजें मांगते हैं, आफियत मांगते हैं, लेकिन कभी मांगी है ये कि महब्बतन ले सिफत औलिया, कि अपने प्यारों की, अपने वलियों की, वो सिलेक्टेड वली, उनकी मोहब्बत हमारे दिल में करार दे दे। सवाल ये पैदा होता है कि क्यों अल्लाह हमारे दिलों में ये मोहब्बत को करार दे, वजह क्या है? ठीक, वजह क्या है? हम इतनी इबादत तो करते हैं, इतना नमाजें पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, फिर प्यारों की इबादत दिल में क्यों अल्लाह करार दे? अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि कोई बड़े से बड़ा भी आबिद हो, बड़े से बड़ा इबादत गुजार भी हो, नमाजें पढ़ता हो, अच्छे काम करता हो, बहुत अच्छे काम करता था एक शख्स हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में, हज़रत ईसा की खिदमत में हाजिर हुआ और पूछता है कि या ईसा, मैं जो भी काम करता हूँ लेकिन रिजल्ट नहीं निकलता, नतीजा कुछ नहीं होता, फ़ायदा कुछ नहीं होता, क्या करूँ? तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि सब्र करो, मैं अल्लाह तबारक व तआला से राज़ो न्याज करता हूँ और उससे पूछता हूँ कि तुम्हारे में मुश्किल क्या है, वजह क्या है? ईसा मसीह रात को अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर इबादत की और उसके बाद अल्लाह से दुआ मांगी और पूछा कि या अल्लाह क्या वजह है, ये तो बड़ा आबिद शख्स है, बड़ा इबादत गुजार शख्स है, इसकी क्या मुश्किल है कि जिसकी वजह से जो भी काम करता है इसका कोई रिजल्ट नहीं निकलता, नतीजा नहीं निकलता? तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जितनी इबादतें करता रहे, अपनी गर्दन भी कटवा दे, इसको कुछ नहीं मिलने वाला। तो जब ईसा ने वजह पूछी तो ईसा मसीह को अल्लाह तबारक व तआला ने बताया कि ए ईसा, आप वली खुदा हैं, आप बाबुल्ला हैं, अल्लाह का दरवाज़ा हैं, ये आपके बारे में डाउट का शिकार है, शक का शिकार है। जब तक आप वली के बारे में क्लियर नहीं होता, इसको कुछ नहीं मिलने वाला, ये इबादतें इसके किसी काम की नहीं है। वजह क्या है? मुहब्बतन लिसफवत औलिया, क्यों? क्योंकि दिल में वली की मोहब्बत नहीं बैठी। जब दिल में वली की मोहब्बत नहीं बैठेगी, कुछ फायदा नहीं होगा, कुछ फायदा नहीं होगा। इसीलिए जो आज की रात भी है अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से मुख्तस, कि मोहब्बत अली इब्ने अबी तालिब वो बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत जरूरी है। कुछ भी कर लें, इबादतें कर लें, नमाजें पढ़ें, रोजे रखें, हज करें, जकात दें, पूरा कोहे ओद जितना सोना दे दें, सदकात चैरिटी जितना दे दें, अली की मोहब्बत अगर दिल में नहीं होगी तो ये नामा आमाल उठा कर फेंक दिया जाएगा। और इसके बरक्स अगर दिल में थोड़ी सी भी मोहब्बत अली होगी तो इंसान को ये निजात दे देगी, ये बात याद रखें। इसीलिए हारिस हमदानी एक सहाबी है, अमीरुल मोमिनीन है, वो बाज़ औक़ात ये रिवायत में है कि एक दफ़ा रात को तशरीफ लाया अमीरुल मोमिनीन पास, नॉक किया, अमीरुल मोमिनीन निकले, गले से लगाया, पूछा क्या बात? उसने कहा कोई काम नहीं है, फकत आपकी ज़ियारत के लिए आया हूँ, दिल चाह रहा था कि आपको देखूँ, दिल चाह रहा था कि आपकी ज़ियारत करूँ, आपको देखूँ। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया कि ए हारिस, तू तो कुजा, तेरा पूरा ख़ानदान बहिश्त में इस तरह दाखिल करूँगा कि जिस तरह सारे लोग हैरान हो जाएंगे कि अली इब्ने अबी तालिब ने यह क्या किया है, इसलिए कि तेरे और तेरे ख़ानदान में जो मेरी मोहब्बत है उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। वजह क्या है? मोहब्बतन लिसिफवत औलिया, कि अपने वली की मोहब्बत अगर दिल में आ जाए तो फिर वो वली की मोहब्बत इंसान को निजात दे देती है। ये बात याद रखें, ये हाजत मांगनी है कि या अल्लाह दिल में उन प्यारों की मोहब्बत को करार दे दे, और ये मोहब्बत अगर होगी, कुछ भी ना हो, ये भी है, ये भी रिवायत में है कि एक सहाबी आता था मस्जिद नबवी में, रसूलुल्लाह बैठे होते थे, अमीरुल मोमिनीन भी ज़ाहिरन, और वो क्या करता था, आता था, कुछ नहीं करता था, साइड पर बैठता था और रसूल और अमीरुल मोमिनीन को बस देखता था, और बाज़ औक़ात रसूलुल्लाह चेहरा ऊपर उठाते थे फिर उसको देखते थे, वस्सलाम, और कुछ नहीं, ये इतना ही। तो चंद मुद्दत के बाद, थोड़ी मुद्दत के बाद रसूलुल्लाह ने पूछा कि वो शख्स नहीं आता, तो बताया गया कि उसका इंतकाल हो गया, मर गया है। तो अमीरुल मोमिनीन और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये नकल है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया
कि ये शख्स हमें फकत देखने के लिए आता था और हमें देखकर लज्जत लेता था, और यही वजह बनेगी कि ये अहले निजात है, ये अहले निजात है, इसको निजात मिल गई है। क्यों? इसके दिल में हमारी मोहब्बत थी और इसे कुछ काम नहीं होता था, फकत हमें देखने के लिए आता था। कैसे हो सकता है कि मैं और आप भी आज की रात बैठे हैं और उनकी ज्यारत पर भी जाते हैं। खुदा तबारक व तआला हम सबको ज्यारत नसीब करे, ख़ास तौर पर ज्यारत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम नसीब फरमाए। कैसे हो सकता है कि उनके हुजूर जाएं और उनसे इजहार अकीदत और इजहार मोहब्बत और मवद्दत करें और आगे से जवाब ना मिले? नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। अगर मसाइब भी सुनने आए हैं तो गोया कि एक अकीदत का इजहार करने आए हैं। आज की रात आप लोग, हम सब उनकी बारगाह में आए हैं, अगर आंसू बहाने आए हैं तो उसकी भी यही वजह है। या अली इब्ने अबी तालिब, दरूद व सलाम हो आप पर, सल्लल्लाहु अलैहि या अमीरुल मोमिनीन, या अली इब्ने अबी तालिब, या वसी रसूलिल्लाह, या हुज्जत अल्लाह अला खल्क़े, या सैयदना व मौलाना, إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا سملك يا وجيهان اشفع لنا دال وجيهان عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيهان عند الله اشفع لنا عند الله। एक तरफ शब कद्र है और दूसरी तरफ जहरा के बच्चों की यतीमी की शब है। शायद यूं कहूं तो बेहतर होगा कि शियों की यतीमी की शब है आज। आज फकत ज़ैनब उम्मे कुलसूम, आज फकत हसन हुसैन यतीम नहीं हुए, बल्कि पूरे शिया आज शब यतीम हो जाएंगे। लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, अगर आज की रात हज़ार महीने से अफजल है, जो कि है, तो फिर आज का गिरिया और आज़ादारी और पुरसा भी हज़ार महीनों से अफजल है। क्योंकि आज की रात जो अमल होगा वो हज़ार महीनों से अफजल होगा। इसीलिए इस नीयत से और इस इखलास से पुरसा दीजिए कि वो पुरसा हमारे नाम आमाल में सब्त हो जाए। परवरदिगार तुझे उन प्यारों का वास्ता देते हैं जिनसे ज्यादा प्यारे तुझे कोई मखलूक नहीं है। परवरदिगार तेरी बारगाह में उनको वास्ता बना रहे हैं। आज की रात का सदका, इस अदादारी का सदका, इन आंसुओं का सदका परवरदिगार इखलास अता फरमा। आपको याद होगा जब निस की सहर को ज़रबत लगी थी तो मौला सजदे में थे, मौला सजदे में थे, और इस सजदे की तकबीर 61 हिजरी में सैयद शुहदा करेंगे, बताएंगे कि अली का बेटा मैं हूँ। अली के सजदे की कोई तकमील कर सकता है तो वो हुसैन इब्ने अली हैं। अली के सजदे की अगर कोई तकमील कर सकता है तो हुसैन इब्ने अली हैं। यकीन कीजिए मौला हुसैन का मसाइब नहीं पढ़ने जा रहा, लेकिन एक चीज़ याद आ गई है, वो शेयर करता हूँ आपके साथ। अज़ादारों आपको पता है, ये आपने सुना मैं मकातिल में, कि जब सैयद शुहदा ने सर सजदे में रखा था, इसका मतलब यह है कि गर्दन उल्टी थी और जो शमर का खंजर चला था वो सीधी तरफ से नहीं चला था, वो दूसरी तरफ से चला था। रे रब्बे कज़ाही व तस्लीमन लिअम्रिकी की सदा भी सजदे में ही थी,
ए हुसैन कुर्बान जाऊं, आप पर आपने अली के सजदे की तकमील की, आपने अली के सजदे की तकमील की, अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। परवरदिगार, मकातिल में ये लफ्ज है कि जब घर पर लाया गया और एक तबीब, हाजिक तबीब था उसैर इब्ने अम्र सकूनी, उसको बुलाया गया। जब वो आया तबीब, उसने देखा कि मेरे मौला के सर अकदस पर जो तलवार से जख्म लगा था वो जख्म बहुत गहरा था। अब इलाज करना शुरू किया, एक वक्त ये आया कि वो तबीब भी मायूस हो गया। उसने ये जुमले कहे, ये जुमले जब कहे, क्या जुमले कहे, ये जुमले कहे कि या अमीर अल मोमिनीन, अब जो वसीयत करनी है कर लीजिए, अब जो वसीयत भी करनी है कर लीजिए, इसके बाद बहुत मुश्किल नजर आ रहा है। तबीब ने ये लफ्ज कहे, अब मुझे नहीं मालूम कि जहरा की बेटियों ने ये लफ्ज किस तरह सुने होंगे, किस तरह ज़ैनब उम्मे कुलसूम ने ये लफ्ज सुने होंगे, किस तरह हसन हुसैन ने ये लफ्ज सुने होंगे। अज़ादार अमीरुल मोमिनीन ने वसीयतें की, मुख्तलिफ वसीयतें की। नहजुल बलागा में ये वसीयत दर्ज है, खास तौर पर 31 नंबर लेटर में ये वसीयत दर्ज है। लेकिन एक वसीयत थी, वो ये थी कि अपने बच्चों को वसीयत की और नसीहत भी की। कहा है हसन हुसैन, अगर मैं जिंदा रहा तो मैं खुद अपने कातिल को देखूंगा, तुम्हें मारने की जरूरत नहीं, लेकिन अगर मैं शहीद हो गया तो ये बात याद रखना, एक जर्ब के मुकाबले में एक जर्ब ही लगाना। और ए हसन हुसैन, ए हुसैन ये बात याद रखना, इसके लाशे को पामाल न करना। जब ये जुमले कह रहे थे अमीरुल मोमिनीन, हुसैन ये जुमले सुन रहे थे, मैं कहूंगा या अमीरुल मोमिनीन, या अमीरुल मोमिनीन, नहीं मालूम आपने ये जुमले क्यों कहे, शायद हुसैन को तैयार कर रहे थे असरे आशूर, जब लाशे पड़े हुए थे तो मेरे मौला हुसैन का लाशा जुदा किया गया, खास तौर पर घोड़े तैयार किए गए, उनके सुमो को तैयार किया गया, शर्क के घोड़े गर्ब की तरफ, गर्ब के घोड़े शर्क की तरफ दौड़ाए गए। अब मुझे नहीं मालूम कि जिसमें अकदस हुसैन कुछ बाकी रहा या कुछ बाकी रहा या टुकड़े टुकड़े हो गया। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। सदारो ये वसीयत अमीरुल मोमिनीन ने अपने दोनों साहबजादों को की। अब एक लम्हा आया, आज शब शहादत है, अब से चंद घंटों के बाद अब वो एक लम्हा आएगा जो तारीख ने सब्त किया। अमीरुल मोमिनीन की आंखें बंद हैं, कुछ देर के बाद वो आंखें खुलती हैं। जब खुलती हैं ज़बान से एक जिक्र जारी होता है, वो जिक्र क्या है, वो जिक्र ये है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी औरसना अलवाद ववाद सिद्क, अल्लाह की तौहीद बयान कर रहे हैं अमीरुल मोमिनीन। अल्लाह की तौहीद जब बयान करते हैं उसके बाद जो अफराद पास बैठे हुए हैं अमीरुल मोमिनीन से फरमाते हैं कि या अमीरुल मोमिनीन माजा तरा या मा तरा, ए अमीरुल मोमिनीन आप क्या देख रहे हैं, हमें अब आपकी आंखों से एक अजीब कैफियत नजर आ रही है। अमीरुल मोमिनीन जवाब देते हैं, हाजा रसूलुल्लाह, हाजा रसूलुल्लाह, ऐ मेरे साथियों, ऐ मेरे बच्चों, मैं रसूल की ज़ियारत कर रहा हूँ, मैं अपने रसूल की ज़ियारत कर रहा हूँ। वाही जाफर तैयार, मैं अपने भैया जाफर तैयार की ज़ियारत कर रहा हूँ। वाम्मी हमजा, मैं अपने चचा हमजा की ज़ियारत कर रहा हूँ। आगे पूछा गया कि या अमीरुल मोमिनीन और क्या देख रहे हैं, अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, आसमान है जिसके दरवाजे खोल दिए गए हैं, मलाइका नाज़िल हो रहे हैं, मुझ पर सलाम कर रहे
रहे हैं, मुझ पर दरूद और सलाम भेज रहे हैं, मुझे बशारत दे रहे हैं, गोया के अली अब आमादा है जाने के लिए। या अली ने एक जुमला फरमाया जो ओज बसायर था, अब पता नहीं बच्चों ने यह जुमला किस तरह सुना, बस आजादार आखिरी जुमला अली इब्ने अबी तालिब ने यह जुमला फरमाया, एक दम से अजीब कैफियत हुई, कहा हा नहीं फातिमा, हा नहीं फातिमा, मैं फातिमा की ज़ियारत कर रहा हूं। या अमीर अल मोमिनीन, यकीनन ये ज़हन मुबारक में, ये ज़हन मुबारक में ये चीज आई हो गई कि वो फातिमा जो शिकस्ता पहलू से कब्र में उतारी थी, वलकद इस्तुरजअत अल-बदिया वअखज़त अर-रहीना, आप यकीनन वो अल्फाज याद कर रहे होंगे और रसूल को भी देख रहे होंगे और ज़ाराए मर्ज़िया की भी ज़ियारत कर रहे होंगे। अला लानतुल्लाह अलल कौम अज़-ज़ालिमीन।